शनिवार को हुई आधे घंटे की बारिश ने नगर निगम और जिला प्रशासन के दावों की पोल खोल दी। निकाय चुनाव नजदीक हैं। हरिद्वार की ये हालत निकाय चुनावों को प्रभावित करेंगे। महज आधे घंटे की बारिश में ही पूरा शहर जलभराव की चपेट में आ गया तथा बड़े बड़े भाषणों की पोल भी खोल गया। सबसे ज्यादा नुकसान यहाँ पर चंद्राचा, रिया चौक, लाटोवाली और ज्वालापुर क्षेत्रों का हुआ। आधे घंटे की बारिश में ही कई इलाकों में घरों में पानी घुस गया, जबकि लोगों का घरों से निकलना भी दूभर हो गया। मनसा देवी और चंडी देवी पहाड़ी के पैदल मार्गों पर भी बारिश ने जमकर नुकसान पहुंचाया। भारी बारिश के चलते मलबा पहाड़ियों से नीचे आ गया, जिससे हरका पैड़ी के आसपास के बाजारों में लोगों का पैदल चलना मुश्किल हो गया। कहीं न कहीं पूरे शहर की ऐसी स्थिति से यात्रियों में भी खासा रोष है। यह हाल तब है जब मानसून ने अभी पूरी तरह से दस्तक नहीं दी है। उधर जिला प्रशासन का कोई भी अधिकारी शहर के हालातों का जायजा लेने के लिए अपने कार्यालय से बाहर नहीं निकला। शहर के आला अधिकारी बंद कमरों में ही मीटिंग करते रहे। मीटिंगों का कोई भी निर्णय धरातल पर दिखा नहीं दे रहा। पंडित दिव्यांश शर्मा, हरिद्वार संवाददाता।